अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारे किचन में बनने जा रहा है पोटैटो स्नैक। आइए देखते हैं इसको कैसे तैयार करना है। बॉयल आलू लिया मैंने 4, इनको मैश कर लेंगे अच्छे तरीके से। ब्रेड क्रम लिया 1 कप, 4 ब्रेड थी, मैंने इनको ग्राइंड कर लिया सिंपल। कॉर्नफ्लोर लिया 1/3 कप, 1 कप का तीसरा हिस्सा। सॉल्ट टू टेस्ट। ब्लैक पेपर लेंगे 1 टीस्पून। रेड चिली लेंगे 1/2 टीस्पून। इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे हम। बिल्कुल सिंपल मसाले इसमें हम डालेंगे, ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि बच्चों के लिए तो उनके लिए ज़्यादा बेहतर है कि हम अब ये अच्छी तरीके से गूंदा गया। अब हम ऐसा करेंगे कि इसके एक पेड़ा लेंगे, उसको हमने क्या करना है, बेल लेना है। हाथ से ही हम इसको प्रेस करेंगे और इसकी पतली सी लेयर बना लेंगे। कोई भी आप ढक्कन ले लें, उससे आप इसकी शेप बना लें। स्ट्रॉ की मदद से आप इसकी आईज़ बना लें और स्पून की मदद से शेप बना के हम इसकी, ये सारे हमारे स्नैक्स रेडी हैं। अब हम इनको गरम तेल में फ्राई कर लेंगे। जब तक ये गोल्डन ब्राउन होंगे तब तक हम इनको मीडियम आंच पे फ्राई करेंगे, फ्लेम ज़्यादा हाई नहीं करेंगे।